कैसे हैं आप लोग। कंट्रोलर की एक ऐसी समस्या जो शायद ही आपके कंट्रोलर में या अभी तक जितना मेरा करियर है ई रिक्शा रिपेयरिंग का, कि ऐसी प्रॉब्लम मैंने कभी देखी है। 4860 का हमारे पास कंट्रोलर आया है और काफ़ी चेक करने के बाद में ये प्रॉब्लम मेरे सामने आई है कि सिर्फ ये आईसी आपस में जो तीन तीन वायर वाली होती है, ये आप देख सकते हैं। कंट्रोलर खोलोगे तो आपको दिखाई भी देगी, ये कोने पे से ब्रेक हो गई है, मतलब अंदर से शॉर्ट होने की वजह से ये चटक गई है। और ये पता है प्रॉब्लम क्या कर रही थी, कंट्रोलर इतनी ज़्यादा पावर कंज्यूम कर रहा था बैटरी के अंदर से, और बैटरी का एवरेज भाई बिल्कुल जो 100 किलोमीटर चलने वाली गाड़ी है 70-65 तक लिया है भाई ये। अब डायरेक्टली इस कंट्रोलर को मैंने चेंज कर दिया है, रिपेयर का कोई चांस नहीं है क्योंकि काफ़ी जगह से और भी शॉर्टिंग है। तो ये आईसी का ध्यान रखना, कभी कंट्रोलर खोलो तो इसे चेक ज़रूर करना कि ये हमारी आईसी सही है नहीं। अगर ये ख़राब है ना तो ये एवरेज का मेन रीज़न बन सकती है। ठीक है गाइस।